Question number one, we are having a metallic sphere of radius 4.2 centimeter is melted. हमें sphere given है. This is made up of metal and its radius is given to be 4.2 centimeter. So this is melted to form a recast into the shape of a cylinder of radius 6 centimeter. So इससे अब जो radius cylinder बन रहा है आपका, that is of radius 6 centimeter. So what we are to find out, we are to find the height of the cylinder. So height of the cylinder जो है, that for calculating that we are to equate both of the volumes. So we are given radius of sphere, that is 4.2 centimeter, and it is recasted into a cylinder of radius 6 centimeter, and we are to find the height of the cylinder. So let height of the cylinder is h centimeter. Baki sabhi units aapki centimeter mein hai, so this also we will take in centimeters. Now as sphere is recasted into cylinder, so volume of cylinder is equal to volume of sphere. Now formulae hame dono ke pata hai. Let this be r1, kyunki radii dono ke different hai. This is h, so volume of cylinder, that is given by pi r2 square h, and volume of sphere, that is 4 by 3 pi r1 cube. Now equate both the values and you will get your answer. Pi se pi cancel out ho jayega. Jahan pe aapka, kyunki conversion ho rahi hai, recast ho rahi hai, to pi ki value aap na put karo, wo directly cancel out ho jayegi. So h is equal to 4 by 3, r1 is 4.2. And this is R2. R2 है आपके पास 6. And height we are to calculate, that we have kept over here only. So this you are having. Now simplify and get your answer. So this will be equal to 2.74. After simplification, you will get height of the cylinder as 2.74. So in the answer, you will write down height of the cylinder. So formed will be 2.74 centimeters. So this will be your answer. So simply हमने क्या करना है, हमें given था एक metallic sphere, इसको melt करके recast किया गया into the shape of a cylinder. तो स्फीयर जब भी मेल्ट हो रहा है, रीकास्ट हो रहा है, वन शेप से दूसरी शेप में चेंज कर रहे हो, तो वॉल्यूम्स जो हैं दोनों केसेस में, जिसको आपने मेल्ट किया और जो चीज आपने बनाई, इन दोनों की वॉल्यूम्स आपकी सेम होती हैं. तो सेम कंसेप्ट वी हैव यूज्ड ओवर हियर. सिलेंडर हमने बनाया था, स्फीयर को मेल्ट किया था, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर वी हैव इक्वेटेड टू वॉल्यूम ऑफ स्फीयर. फॉर्मूलेस पुट किए, रेडियाई और हाइट्स जो है वो हमें गिवन थी, तो फ्रॉम दैट वी हैव कैलकुलेटेड. Now in question number 2, we are having metallic spheres of radius 6 cm, 8 cm and 10 cm respectively are melted to form a single solid sphere. Ab teen jo hain hamare paas spheres hain jinke radii hame given hain, in teenon ko melt karke ek single bada sphere jo hai wo banaya gaya. तीनों के रेडियाई हमें गिवन है 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर एंड 10 सेंटीमीटर एंड 10 सेंटीमीटर. इनको जो है मेल्ट करके तीनों को एक बड़ा स्फीयर बनाया गया, एंड वी आर टू फाइंड आउट द रेडियस ऑफ दिस स्फीयर, फाइंड द रेडियस ऑफ द रिजल्टिंग स्फीयर. तो सिंपली आपने क्या करना है, इसको आर वन ले लो, आर टू ले लो, R3 ले लो, that is taken as R.
तो क्योंकि तीनों को मेल्ट करके एक सिंगल आप बना रहे हो, यानी कि तीनों के वॉल्यूम्स का जो सम होगा दैट विल बी इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ दिस बिगर स्फेयर. तो 4/3 πr³ + r²³ + r³³, दिस विल गिव यू द वॉल्यूम ऑफ दीज थ्री स्फेयर्स. अब इन तीनों स्फेयर्स की जो वॉल्यूम है दैट इज इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ द बिगर स्फेयर. तो 4/3 π आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि जो इसका आर क्यूब आएगा दैट इज इक्वल टू r³³ + r²³ + r³³. सिंप्लीफाई करके उसका क्यूब रूट ले लोगे तो यू विल गेट द वैल्यू ऑफ आर. सो दिस इज योर होमवर्क पार्ट, दिस यू आर टू डू योर सेल्फ. इन दिस इफ एनी डाउट इज देयर यू कैन आस्क फॉर द डाउट. अदरवाइज मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 3 नाउ. क्वेश्चन नंबर 3 में वी आर हैविंग अ 20 मीटर डीप वेल विद डायमीटर 7 मीटर इज डग एंड द अर्थ फ्रॉम डिगिंग इज इवनली स्प्रेड आउट टू फॉर्म अ प्लेटफॉर्म 22 मीटर बाय 14 मीटर. अब जब आपके पास इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं कि हमने इस तरह से जो है अर्थ को डग आउट किया और उससे कोई चीज बनाई, मोस्टली जो है उसमें क्या गिवन होता है कि या तो आपको वेल की एम्बैंकमेंट बना देते हैं, वेल के चारों ओर जो आपकी सिलेंड्रिकल शेप में वॉल होती है वो बना देते हैं, या फिर जैसे इस क्वेश्चन में गिवन है कि जो अर्थ डग आउट हुई उसमें से उससे हमने प्लेटफॉर्म बना दिया. तो अर्थ डग आउट, क्योंकि वेल आपका सिलेंड्रिकल शेप में होता है तो वट एवर डायमेंशन विल बी गिवन वो आपको एक सिलेंडर की डायमेंशन गिवन होंगी. तो आपने क्या करना है उस उन डायमेंशन से जो भी सिलेंड्रिकल पिट या वेल बन रहा है उसका आप वॉल्यूम निकाल लोगे. जितना उसका वॉल्यूम होगा वेल का द सेम विल बी द वॉल्यूम ऑफ द अर्थ डग आउट. अब वो वॉल्यूम जो अर्थ डग आउट का है, यानी कि जितनी वॉल्यूम ऑफ दैट मिट्टी या सॉइल आपने बाहर निकाली है उससे प्लेटफॉर्म बन रहा है जिसकी डायमेंशंस आपको गिवन है 22 मीटर बाय 14 मीटर. 22 मीटर बाय 14 मीटर तो क्यूबॉइड शेप हो गई. वी आर टू फाइंड द हाइट ऑफ द प्लेटफॉर्म, यानी कि वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट को हम इक्वेट कर देंगे वॉल्यूम ऑफ प्लेटफॉर्म के. तो वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट विल बी इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ दिस सिलेंडर जिसकी हमें डायमेंशंस गिवन है 20 मीटर डीप है एंड डायमीटर 7 मीटर है. तो डायमीटर इज 7 मीटर एंड डेप्थ इज 20 मीटर. इसको उन्होंने रीशेप किया इन द फॉर्म ऑफ अ क्यूबॉइड. प्लेटफॉर्म उन्होंने कहा एक बना रहे हैं तो दैट इज क्यूबॉइडल इन शेप जिसकी हमें डायमेंशंस गिवन है 22 मीटर बाय 14 मीटर. तो 22 बाय 14 एंड हाइट वी आर टू कैलकुलेट. तो सेम वे में वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट जो है दैट विल बी इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ प्लेटफॉर्म. तो आप डायमेंशंस लिख लेंगे इसकी सारी. डायमीटर ऑफ वेल, सिलेंड्रिकल वेल इज 20 मीटर एंड रेडियस आ जाएगा आपका दैट इज गिवन टू बी डायमीटर इज 7. सो रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल वेल इज 7/2 दैट इज 3.5 मीटर. तो आपने अब क्या करना है, हाइट आपको गिवन है 20 मीटर. सो हाइट ऑफ द सिलेंड्रिकल वेल इज 20 मीटर. अर्थ डग आउट विल बी इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर. वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर यू नो द फॉर्मूला. फॉर्मूला पुट करो एंड गेट योर आंसर. दिस इज योर आर, दिस इज योर एच. अब इसको 22/7 ले लेते हैं क्योंकि उसमें जो आपका क्यूबॉइड में वॉल्यूम का फॉर्मूला लगेगा उसमें आपके पास पाई नहीं है. आर आपको गिवन है 7/2 ही रहने दो इसको, इंटू 7/2 और हाइट आपको गिवन है 20. अभी मैं यहाँ कैलकुलेशंस नहीं कर रही हूँ, आई विल गो लाइक दिस ओनली. अब इसके बाद उसने क्या कहा, जो दिस इज इवनली स्प्रेड टू फॉर्म अ प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म विद डायमेंशन 22 मीटर बाय 14 मीटर. तो वॉल्यूम ऑफ प्लेटफॉर्म फॉर्म इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट सो वॉल्यूम ऑफ प्लेटफॉर्म एल इंटू बी इंटू एच
and this is 22 by 7 into 7 by 2 into 7 by 2 into 20. और यहाँ पे आप साइड पे मेंशन कर देना लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म एल दैट इज गिवन टू बी 22, ब्रेथ इज गिवन टू बी 14 एंड हाइट वी आर टू फाइंड आउट. सो एल इंटू बी इंटू एच, एल और बी की आप वैल्यूज पुट कर देंगे. दिस इज योर बी, this is your L. So 22 into 14 into H, this is equal to 22 by 7 into 7 by 2 into 7 by 2 into 20. And H की हमने value find out करनी है, तो 22 और 14 को भी आप उधर ले जाओगे. तो this will be 22, या यहीं पे 22 को आप cut कर दो. So this will be 7 into 7 into 20 upon 7 into 2 into 2 into 14. So again, you will simplify this and get your answer. 20 by 8, so this is 5 by 2, that is 2.5, or you can write down 2.5 meters. 20 by 8, that is 2.5 meters. So height of the platform is 2.5 meters. Height of the platform is 2.5 meter. So this was your question number 3. If any doubt is there, then you can ask. Otherwise, moving on to the next question. Question number 4. Question number 4 mein hume given hai, a well of diameter 3 meter is dug 14 meter deep. Earth taken out of it has been spread evenly all around it in the shape of a circular ring of width 4 meter to form an embankment. Find the height of the embankment. Same इसी तरीके से है, but यहाँ पे हम cuboid shape बना रहे थे. अब जो ये वाला question है, इसमें हम क्या बना रहे हैं? Embankment बना रहे हैं. तो जब आप embankment बनाते हो, तो it means आप जो उसके well के around wall बनाते हो, that is cylindrical in shape. तो जो आपकी अर्थ डगआउट आएगी वेल में से, दैट विल बी इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ द एम्बैंकमेंट. अब वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट के लिए जो है, दैट इज लाइक अ होलो सिलेंडर, जिसमें अगर आप टॉप देखो तो आपको इस तरीके का रिंग दिखता है. अब क्योंकि वॉल्यूम की बात हो रही है, तो एरिया वगैरह आपने कुछ नहीं लेना है इसमें. तो जब वॉल्यूम की बात हो रही है, मींस जब हम एम्बैंकमेंट का वॉल्यूम निकाल रहे हैं, तो दैट विल बी इक्वल टू द एक्सटर्नल वॉल्यूम माइनस इंटरनल वॉल्यूम, क्योंकि बीच में ये खाली होता है जिसमें से आपको कुएं का पानी दिखता है. तो हमें जो है वो गिवन है, तो फिगर आपकी समवॉट लाइक दिस बनेगी. अगर ये हम वेल ले रहे हैं, तो वेल के आसपास अगेन सिलेंड्रिकल शेप में ये एम्बैंकमेंट बना है, जो आपकी इस तरीके से, जिसमें आपको जो ब्रिक्स हैं वो लगी हुई दिखती हैं. तो अब इनकी डायमेंशंस हमें गिवन है. वेल की जो हमें डायमेंशंस गिवन है, डायमीटर 3 मीटर है, डग 14 मीटर डीप. तो जहां पे अगेन यहाँ पे एम्बैंकमेंट बनी है, तो वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट को वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट के आप इक्वेट कर दोगे. सो डायमीटर ऑफ वेल that is given to be 3 meter and depth 14 meter, yani ki height of aap keh sakte ho, yahan se radius aa jayega aapke paas, cylindrical shape hai, that is 3 by 2, height or depth of well, isko main h se denote karungi, isko maine r se denote kiya, that is 20 meter deep, 14 meter deep. This is 14. अब next वो क्या कह रहे हैं? Earth taken out of it has been spread evenly all around it in the shape of a circular ring of width 4 meter. यानी कि ये जो है circular ring जो है बना आपका, और of width 4 meter. यानी कि ये वाली जो width है, ये width जो आप अगर ऊपर से देखो, तो this is given to be 4 meter.
अब अगर आप इसको देखो तो जो ये वेल था हमारा, वेल का डायमीटर हमें 3 मीटर गिवन है और जो उसके एम्बैंकमेंट की विड्थ गिवन है वो हमें 4 मीटर गिवन है, यानी कि ये 3 मीटर है और जो एम्बैंकमेंट की विड्थ है वो 4 मीटर है। तो यहाँ से मुझे जो एम्बैंकमेंट बनी है उसका इंटरनल रेडियस और इंटरनल डायमीटर जो है वो इंटरनल और एक्सटर्नल मिलेगा मुझे। ये 3/2 है, 3 आपको डायमीटर गिवन था, रेडियस 3/2 हो गया, विड्थ 4 मीटर गिवन है, तो एक्सटर्नल रेडियस विल बी 4 + 3/2 एंड इंटरनल रेडियस जो है दैट इज 3/2। मैंने डायमीटर 3 बोल दिया था, रेडियस 3 बोल दिया था, रेडियस इज 3/2 मीटर, विड्थ जो है वो 4 मीटर गिवन है, तो एक्सटर्नल डायमीटर एक्सटर्नल रेडियस हमें मिलेगा 4 + 3/2, इंटरनल रेडियस जो है दैट इज 3/2। वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट जो है दैट विल बी इक्वल टू एक्सटर्नल वॉल्यूम माइनस इंटरनल वॉल्यूम, और उसको आप इक्वेट करोगे टू द वॉल्यूम ऑफ द अर्थ डग आउट। वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट विल बी अगेन बी इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर। सो वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, सो दैट इज पाई आर स्क्वेयर एच। पाई को भी पाई रहने देते हैं, आर स्क्वेयर इज 3/2 स्क्वेयर, एच इज 14, सो दिस विल बी मीटर क्यूब। अब जो बाकी की डायमेंशंस हैं दैट आर अगेन इन मीटर्स, तो वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट, अब वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट निकालने के लिए हमें यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा विड्थ ऑफ एम्बैंकमेंट 4, फोर मीटर, तो इंटरनल रेडियस ऑफ एम्बैंकमेंट दैट विल बी 3/2 मीटर एंड एक्सटर्नल रेडियस दैट विल बी 3/2 + 4 यानी कि 11/2 मीटर्स। एलसीएम ले लिया हमने, सो दिस इज 11/2 मीटर्स। अब वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट एक्सटर्नल वॉल्यूम माइनस इंटरनल वॉल्यूम, एंड वॉट वी आर टू फाइंड आउट, वी आर टू फाइंड द हाइट ऑफ द एम्बैंकमेंट। तो यहाँ पे लेट हाइट ऑफ एम्बैंकमेंट कैपिटल एच ले लेंगे, स्मॉल एच वी हैव ऑलरेडी यूज्ड, यूनिट अगेन विल बी मीटर। सो एक्सटर्नल वॉल्यूम माइनस इंटरनल वॉल्यूम इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट, अब वैल्यूज पुट कर दो एंड गेट योर आंसर। एक्सटर्नल वॉल्यूम और इंटरनल वॉल्यूम, क्योंकि ये सिलेंडर शेप है तो दैट विल बी पाई, और एच हम बाहर ले लेंगे, और आर स्क्वेयर एक्सटर्नल माइनस इंटरनल, तो ये R2 ले लिया मैंने, ये R1 ले लिया, तो दैट इज R2 स्क्वेयर माइनस R1 स्क्वेयर। एक्सटर्नल वॉल्यूम हो गया 4 π R2 स्क्वेयर एच, सॉरी π R स्क्वेयर एच माइनस π R स्क्वेयर, यहाँ R2 आएगा, यहाँ R1 आएगा, हाइट हमने इसकी कैपिटल एच ली है तो यहाँ कैपिटल एच आ जाएगा। सो π R2 स्क्वेयर एच माइनस π R1 स्क्वेयर एच, इसमें से आपने पाई एच कॉमन ले लिया, तो दिस इज R2 स्क्वेयर माइनस R1 स्क्वेयर एंड दिस इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ अर्थ डग आउट दैट इज पाई इंटू 3/2 × 3/2 × 14। पाई से पाई आप कैंसिल आउट कर दोगे, एच की वैल्यू निकालनी है, R2 और R1 की वैल्यू पुट कर दो, सो दिस इज 3/2 × 3/2 × 14 और अपॉन में R2 स्क्वेयर माइनस R1 स्क्वेयर यानी कि 11/2 स्क्वेयर माइनस 3/2 स्क्वेयर। आप चाहो तो इनको अलग अलग निकाल के भी पुट कर सकते हो, दैट इज योर विश कि आप किस वे में इसको पुट करना चाहते हो। नाउ सिंप्लीफाई करेंगे इसको एंड वी विल गेट आवर आंसर। मैं यहाँ मल्टीप्लाई नहीं कर रही हूँ क्योंकि समटाइम्स क्या होता है कि हमें उसको जो है फिर से डिवाइड करना पड़ता है, तो आई एम टेकिंग इट डायरेक्टली, सो दिस इज 11 - 3/2 a - b × a + b।
ये वाला टू ये कैंसल आउट हो गए, एच इज इक्वल टू 11 माइनस 3 आपका आ गया 8, और 11 प्लस 3 इज 14, ये कैंसल आउट हो गए। हाइट ऑफ द एम्बैंकमेंट इज 9/8 मीटर और वी कैन से 1.1 मीटर। सो दिस वॉज योर क्वेश्चन नंबर 4। 1.125 पूरा लिख लेना ये 1.125 मीटर। मेन इसमें आपने जो ध्यान रखना है, व्हेनेवर जब एक अर्थ डग आउट करके आप एम्बैंकमेंट बनाते हो तो एम्बैंकमेंट का वॉल्यूम एक्सटर्नल वॉल्यूम माइनस इंटरनल वॉल्यूम आपने करना है। एक्सटर्नल वॉल्यूम मीन्स π r² h, क्योंकि मैंने एक्सटर्नल रेडियस को r² लिया है। इंटरनल वॉल्यूम मीन्स π r² h, उसमें से मैंने पाई और h कॉमन ले लिया। r² - r² में फर्दर मैंने फॉर्मूला लगाया r² - r1 इंटू r1, r² + r1 इंटू r² - r1। वैल्यूज पुट की, ये टू डिनोमिनेटर्स वाले इसके साथ कैंसिल आउट हो गए। 11 - 3 इज 8, 11 + 3 इज 14, ऊपर अगेन 9 × 14 था, 14 भी कैंसिल आउट हुआ, 9/8 रह गया, दैट इज 1.125 मीटर। एच किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हाइट ऑफ एम्बैंकमेंट को, तो लास्ट में आप यहाँ पे मेंशन करोगे हाइट ऑफ द एम्बैंकमेंट इज 1.125 मीटर्स। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट हैं, इनकी आपने प्रैक्टिस कर लेनी है कि अर्थ डगआउट से कौन सी शेप बन रही है। प्लेटफॉर्म होगा तो क्यूबॉइड या क्यूबिक शेप हो सकती है। यस ऋषित, मैम इसकी फिगर बता दोगे एक बार दोबारा? ओके। फिगर में देखो क्या है हमारे पास, कि हमने पहले जो है अर्थ डगआउट की, तो ये कुआं बन गया उसमें, तो सिलेंड्रिकल शेप हमने शो कर दी इसकी, जिसकी हमें डाइमेंशंस गिवन थी, 14 मीटर डीप था और 3 मीटर जो है उसमें अर्थ डगआउट डायमीटर था इसका। दिस इज 3 एंड दिस इज 14। जो एम्बैंकमेंट हमने बनाई है, एम्बैंकमेंट का जो आपका है गिवन है कि विड्थ 4 मीटर है, तो एम्बैंकमेंट आपने यहाँ से शो करनी है। एम्बैंकमेंट हमेशा उसके बाहर की तरफ चलती है, तो ये आपकी एम्बैंकमेंट शो हो, कुएं से ऊपर की तरफ होती है थोड़ी, तो ये आप एम्बैंकमेंट शो करोगे। अगर ऐसे कंफ्यूजन लग रही है, क्योंकि हमें उसकी विड्थ भी चाहिए, तो आप इसको थोड़ा सा और नीचे शो कर लो, तो दैट विल बी द परफेक्ट रफ स्केच ऑफ दैट। ये नीचे से हमने ले लिया और टॉप जो है, क्योंकि विड्थ हमें गिवन है ना, तो टॉप ये आपने सेम शो करना है। तो यहां से ये विड्थ आपको 4 गिवन है, दिस वन, दिस इज 4 गिवन, ये हमें 3/2 गिवन था, तो 3/2 + आप करोगे। ये जो है जो कुएं के ऊपर आपको दीवार सी मुंडेर जिसको आप कहते हो दिखती है, दैट इज द एम्बैंकमेंट। सो आई होप दिस वन इज क्लियर। जस्ट वेट फॉर 1 मिनट। सो आई होप दिस वन इज क्लियर। यू कैन सी ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये आपकी एम्बैंकमेंट है, और नीचे ये जो है दिस वन इज द वेल। सो आई होप दिस वन इज क्लियर टू यू। ओके फाइन, थैंक यू। नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5। अ कंटेनर शेप्ड लाइक अ राइट सर्कुलर सिलेंडर हैविंग, दिस क्वेश्चन नंबर 4 इज अगेन योर होमवर्क पार्ट।
क्वेश्चन नंबर फाइव में अ कंटेनर शेप्ड लाइक अ राइट सर्कुलर सिलेंडर हैविंग डायमीटर 12 सेंटीमीटर एंड हाइट 15 सेंटीमीटर इज फुल ऑफ आइसक्रीम। हमें एक सिलेंड्रिकल शेप्ड कंटेनर गिवन है जिसकी डायमेंशंस गिवन है। वो कह रहा है कि ये पूरा ऊपर तक आइसक्रीम से भरा हुआ है। द आइसक्रीम इज टू बी फिल्ड इन टू कॉन्स ऑफ हाइट 12 सेंटीमीटर एंड डायमीटर 6 सेंटीमीटर। कंटेनर में से आइसक्रीम निकाल के कॉन्स हमें फिल करने हैं जिसकी अगेन डायमेंशंस आर गिवन टू अस। फाइंड द नंबर ऑफ सच कॉन्स विच कैन बी फिल्ड विद आइसक्रीम। तो नंबर ऑफ कॉन्स निकालने हैं तो सिंपली वॉल्यूम ऑफ जो आइसक्रीम है इन द बिगर कंटेनर यानी कि जो सिलेंड्रिकल कंटेनर है दैट विल बी डिवाइडेड बाय द वॉल्यूम ऑफ वन कॉन। तो दैट विल गिव यू द नंबर ऑफ कॉन्स इन द दैट कैन बी फिल्ड विद द आइसक्रीम इन द कंटेनर। सो फिफ्थ क्वेश्चन इज योर होमवर्क पार्ट। फिफ्थ क्वेश्चन दोबारा देख लो। उसमें वो हमें कह रहा है कि हमें एक सिलेंड्रिकल कंटेनर गिवन है विच इज फुल ऑफ आइसक्रीम। सिलेंड्रिकल कंटेनर की हमें डायमेंशंस गिवन है डायमीटर 12 सेंटीमीटर एंड हाइट 15 सेंटीमीटर। तो डायमीटर 12 सेंटीमीटर मींस रेडियस आपका 6 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो वट एवर इज द वॉल्यूम ऑफ दिस कंटेनर द सेम विल बी द वॉल्यूम ऑफ द आइसक्रीम। अब इसको हम फिल कर रहे हैं इन द कोन्स। तो कॉन्स में जब आप इसको फिल कर रहे हो तो आपने एक चीज का ध्यान रखना है। द आइसक्रीम इज टू बी फिल्ड इन टू कॉन्स ऑफ हाइट 12 सेंटीमीटर एंड डायमीटर 6 सेंटीमीटर। डायमीटर 6 सेंटीमीटर है, हाइट जो है वो 12 सेंटीमीटर है। यस, और हैविंग अ हेमिस्फेरिकल शेप ऑन द टॉप। तो कॉन आप लोग खाते हैं आपको पता है उसके ऊपर हेमिस्फेरिकल शेप जो है वो हमें बना के देते हैं। We are to find the number of such cones which can be filled with ice cream. तो आपने पहले इसका volume निकाल लेना है, उसको रहने दो एक साइड पे। फिर हमने ये वाले शेप का वॉल्यूम निकालना है। ये वाली शेप का वॉल्यूम मीन्स वॉल्यूम ऑफ कोन प्लस वॉल्यूम ऑफ दिस हेमिस्फेरिकल पार्ट। अब इस हेमिस्फेरिकल पार्ट के लिए जो रेडियस आपका कोन का है द सेम विल बी द रेडियस ऑफ दिस हेमिस्फेरिकल पार्ट। इन दोनों वॉल्यूम्स को आप एड करोगे जो आपका रिजल्ट आएगा यानी कि जो आपका इस शेप का वॉल्यूम आएगा इस वाले वॉल्यूम से इसके वॉल्यूम को आप डिवाइड कर दोगे तो जो आंसर आएगा दैट विल बी द नंबर ऑफ कोन्स। तो उतने नंबर ऑफ कोन्स जो हैं आपके फिल हो जाएंगे। सो आई होप दिस वन इज क्लियर। सो दिस क्वेश्चन नंबर फाइव इज योर होमवर्क पार्ट, दिस यू विल डू योर सेल्फ। नाउ मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स में वी आर हैविंग how many silver coins 1.75 सेंटीमीटर इन डायमीटर एंड थिकनेस 2 मिलीमीटर। कॉइन्स में आपने देखा होगा कि उसके जो शेप है वो सिलेंड्रिकल शेप होती है विद अ वेरी लिटिल बिट थिकनेस। तो थिकनेस उसने हमें दी हुई है कि जो कॉइन है हमारे पास उसकी थिकनेस है 2 मिलीमीटर और उसका जो डायमीटर है वो 1.75 सेंटीमीटर गिवन है। How many silver coins must be melted to form a cuboid of dimensions 5.5 centimeter, 10 centimeter and 3.5 centimeter? तो coin जो है उसकी शेप हमें गिवन है cylindrical, जिसका डायमीटर हमें गिवन है, जिसकी थिकनेस यानी कि हाइट हमें गिवन है। हमें निकालना है कितने coins हम melt करें ताकि जो है उससे हम एक क्यूबॉइड बना सकें जिसकी डायमेंशंस 5.5 बाय 10 बाय 3.5 है। तो अगेन क्योंकि मुझे नंबर ऑफ कॉइन्स निकालने हैं, अब इसमें कितने कॉइन्स को मैं मेल्ट करूं कि ये वाला जो है शेप बने, तो इट मींस जो नंबर ऑफ कॉइन्स है वो मुझे निकालने हैं। नंबर ऑफ कॉइन्स निकालने हैं इट मींस जो कॉइन की वॉल्यूम है वो कम होगी देन द वॉल्यूम ऑफ दिस शेप। तो इस वाले वॉल्यूम को आपने निकालना है। यू आर गिवन द लेंथ, यू आर गिवन द ब्रेथ, यू आर गिवन द हाइट। लेंथ, ब्रेथ, हाइट हमें तीनों गिवन है, इनको आपने निकालना है और इस वॉल्यूम को आपने डिवाइड करना है बाय द वॉल्यूम ऑफ दिस वन कॉइन। तो यू विल गेट द नंबर ऑफ कॉइन्स। सो स्टिल वी आर हैविंग 2 मिनट्स। तो मैं एक आपको इसका हिंट दे देती हूँ। तो अगेन यू आर टू डू दिस क्वेश्चन, कंप्लीट दिस क्वेश्चन योर सेल्फ। सिल्वर कॉइन का जो डायमीटर मुझे गिवन है That is 1.75. तो रेडियस आ जाएगा हमारे पास 1.75 by 2। उसकी थिकनेस यानी कि हाइट गिवन है
0.5 सेंटीमीटर, तो वॉल्यूम ऑफ 1 पॉइंट पाई आर स्क्वायर एच, ये आपका आर हो जाएगा, ये आपका एच हो जाएगा। वैल्यूज पुट करके आप इसको निकाल लोगे। उसके बाद वॉल्यूम ऑफ, उसने क्या कहा कि टू फॉर्म अ क्यूबॉइड, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड डायमेंशंस आपको गिवन है, वो मेंशन कर लेना। लेंथ इज 5.5, ब्रेथ इज 10 एंड हाइट इज 3.5। यूनिट्स जो हैं इसके सेंटीमीटर हैं। एक चीज का आपने ध्यान रखना है, यहाँ पे जो थिकनेस है दैट इज 2 मिलीमीटर, तो मिलीमीटर को यू हैव टू कन्वर्ट टू सेंटीमीटर। मिलीमीटर छोटा यूनिट है, सेंटीमीटर बड़ा यूनिट है। छोटे से जब आप बड़े में कन्वर्ट करते हो, आप डिवाइड करते हो, तो 2/10 और यू कैन से 0.2 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आप वैल्यूज पुट कर लेना, ये आपको गिवन है। इस वाले को इक्वेशन वन ले लेना, इस वैल्यू को, इसको इक्वेशन टू ले लेना। तो नंबर ऑफ पॉइंट्स रिक्वायर्ड इज इक्वल टू डिवाइडिंग 2/1, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ 1 पॉइंट, सो यू विल गेट योर आंसर। सो दिस इज अगेन योर होमवर्क पार्ट, सो दिस क्वेश्चन यू आर टू डू योर सेल्फ। इफ एनी डाउट इज देयर देन यू कैन आस्क फॉर, अदरवाइज क्वेश्चन नंबर 7 वी वॉन्ट बी एबल टू कम्प्लीट राइट नाउ। सो 7, 8 and 9 वी विल डू ऑन मंडे, एंड देन वी विल स्टार्ट विद द मिसलेनियस एक्सरसाइज। आपकी जो फ्रस्टम वाली एक्सरसाइज है दैट इज 13.4, दैट वन इज डिलीटेड, तो ये एक्सरसाइज आपने नहीं करनी है। देन वी विल मूव ऑन टू एक्सरसाइज 13.5। एक्सरसाइज 13.5 में भी क्वेश्चन 1 to 4 वी आर टू डू। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 and 6 जो हैं आपके, 5, 6 and 7 फ्रस्टम रिलेटेड हैं, तो दैट वी आर नॉट सपोज टू डू। तो मोस्ट प्रोबेबली बाय ट्यूजडे वी विल बी एबल टू फिनिश आर सिलेबस फॉर टर्म 2, एंड आफ्टर दैट वी विल स्टार्ट विद द रिविजन्स। रिविजन्स में वी आर टू डू द क्वेश्चन ऑफ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर एज वेल एज जितने भी आपके प्रीवियस ईयर के एक्स्ट्रा क्वेश्चन होंगे दैट वी विल डू। तो अपनी एनसीईआरटी विद एग्जाम्पल्स आप साथ के साथ प्रिपेयर करनी शुरू कर दो। रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस वी विल डिस्कस इन द क्लास। जो भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होंगे या प्रीवियस ईयर के 10 इयर्स में से जो आपके क्वेश्चंस होंगे, एंड वट एवर योर डाउट्स विल बी दैट यू कैन आस्क इन योर क्लास, बट वन डे प्रायर, ताकि मेरे पास उसमें ग्रुप में आप शेयर कर देना वट एवर यू विल बी योर डाउट, ताकि सभी के पास स्टेटमेंट हो, तो स्टेटमेंट देख के जो है हमें टाइम नहीं लगेगा उसको सॉल्व करने में। सो इफ